जबरदस्ती का आवाज है इसकी गाड़ी में यार, 150 सीसी का गाड़ी और आवाज। और 5 साल तक के भी ये बन के तैयार नहीं होएगा ये। हाँ मतलब नहीं बनेगा भाई, सीमेंट रोड बनेगा तो ही टिकेगा, भले से टायर खाता है खाने दो, लेकिन मतलब
सनी के साथ भी ऐसे ही भीगते हुए ही आता।
तैयार होगा यार।
डोरे बाजू हमारे साथ
वो मतलब तो कौन बात है? आगे क्या है?